रुपये 400 रुपये नाही करा. जास्त 700 रुपये 700 रुपये 700 रुपये संतोष 750 रुपये 800 850 रुपये 850 रुपये 900 रुपये 900 रुपये 900 रुपये भैया एक पर दो क्या ज़्यादा कुछ भी ज़्यादा लगा दो 900 रुपये 900 रुपये जाने 900 रुपये ऐसे बोले बोलो 500 600 700 700 रुपये 700 रुपये 750 रुपये 800 रुपये 850 रुपये 850 रुपये 850 900 रुपये 900 रुपये ऐसे कर ऐसे मारे तो जानो से